अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नैयर और आप देख रहे हैं नैयर अहमद यूट्यूब चैनल। तो आप जानते हैं कि हमारी जो सीरीज़ है वो अभी पेडिस्टल फ़ैन की चल रही है। पेडिस्टल फ़ैन के बारे में हमने मुकम्मल उसके बारे में जानना है। अभी जो मेरे पास पेडिस्टल फ़ैन आया है वो मैं आपको दिखाता हूं कि वो उसमें क्या फ़ॉल्ट हो सकता है। वो बैरिंगों वाला है और उसके बैरिंग जो हैं वो बैरिंग भी ठीक हैं और उसके अलावा जो है चलता भी ठीक है, लेकिन फिर भी शोर करता है। तो ऐसी कंडीशन में क्या फ़ॉल्ट आ सकता है, यानी बैरिंग भी ठीक हूँ और चलता भी ठीक हो और फिर भी शोर करता हो, तो उसके लिए आप देखेंगे कि क्या क्या फ़ॉल्ट आ सकते हैं। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। ये पेडिस्टल फ़ैन है, ये देखें। इसका चेक करने का तरीकाकार ये है कि ये इधर से ना ऐसे इसमें लचक है। तो ये मैं भी आपको खोल के दिखाता हूँ कि इसका जो है ना बैरिंग से जो है ना वो फ्री हो चुका है। अभी मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ आपको कि ये देखें, ये चल रहा है लेकिन शोर कर रहा है। ये आप शोर सुन रहे होंगे। ये जो शोर है ना ये बैरिंगों का नहीं है, इसका जो है ना शाफ्ट पे जो है ना बैरिंग लूज़ हो गया है, तो इसलिए ये वाइब्रेट कर रहा है, आवाज़ दे रहा है। इसमें आप देख सकेंगे कि बैरिंग साइज जो होता है ना वो कैसे लूज़ होता है उसका, और उसका कैसे पता चलता है। ये देखें, ये सारा पहले खोल लेना है, इसको कैपेसिटर के कनेक्शन उतार लेने हैं, और पीछे वाला जो इसका टापा था वो भी मैंने उतार लिया है। इसकी जो ये वाली प्लेट है ये फिक्स है, ये इधर से खुलेगा। तो इसको जल्दी जल्दी खोल लेते हैं। अगर शाफ्ट पर बैरिंग साइज लूज़ हो तो फिर भी आवाज़ देता है, और इसके साथ जो ये होता है कि मोटर के जलने का भी ख़तरा होता है, और जो इसके अंदर मैग्नेट बनता है ना वो भी डिस्टर्ब होता है। मैग्नेट जो है ना वो ख़राब हो जाता है, इसका बैलेंस जो है वो आउट हो जाता है। इसको भी हमें खोलना पड़ेगा, क्योंकि इधर से ना हथौड़ी और किसी गुटके की मदद से ना इसको उधर दबाना है ताकि वो निकल सके। एक वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि जो बुश वाले होते हैं वो इधर से ऐसे खोल जाते हैं, तो ये वाले नहीं खोलते। इसको ऐसे खोलना चाहिए जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये खुल गया। इसको इधर से ना ऐसे निकाल लेना है। ये आप देख सकते हैं कि इस पर जो है ना, ये देखें पहले भी किसी ने पांच किया हुआ है, उम्मीद है आपको नज़र आ सके। ये देखें, ये तो इसलिए इस पर ना इसका प्रॉपर तरीक़ाकार जो होता है ना वो इस पर जो है ना माल भरा के कर और इसको टूल लगवा के इसका साइज जो है वो पूरा करवाना पड़ता है। ये देखें बैरिंग बिल्कुल बैरिंग ठीक है, ये साइज इसका लूज़ है। तो इसको खरादी के पास ले जाना पड़ेगा, वो इसके ऊपर वेल्ड करेगा, वेल्ड करके इसको टूल लगाएगा, टूल लगा के फिर जो है ना फिर इसमें बैरिंग फिट करेगा। तो इतने में ये बैरिंग निकाल लेते हैं। ये देखें बैरिंग इस शाफ्ट और हथौड़ी की मदद से निकालना पड़ेगा। बैरिंग हमारा निकल चुका है। ये देखें बैरिंग बिल्कुल ठीक है, कोई शोर नहीं कर रहा। सिर्फ यही मसला बना है कि ये जो है ना, ये देखें ये लूज़ है ऐसे। उम्मीद है आपको आवाज़ आ रही होगी। तो ऐसे नहीं होना चाहिए, ये लचक नहीं होनी चाहिए, ऐसे लूज़ नहीं होना चाहिए, इसको फिटिंग के साथ आना चाहिए। तो मैं इसको ले जाता हूँ खरादी के पास, इसके ऊपर माल भरवा कर फिर मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ, तो ये मैं करवा के आ गया हूँ खरादिया से। ये टूल लगवा कर अब इसको फिट करते हैं।
ऐसे बैरिंग बिठा लेना है। और इसकी जो प्लेट है ये इसका बैरिंग है, ये भी बैरिंग ख़राब है, इसको भी चेंज करने का मैं तरीका बताता हूँ आपको। इसके नीचे जो है इस तरह की कोई चीज़ रखनी है, ऐसे ऐसे, फिर इसको ना निकाल लेना। और बैरिंग लगा देना है। बैरिंग लगाने का प्रॉपर तरीका कार जो है ना वो ये है कि इस तरह की कोई चीज़ बना लेनी है, इसको सीधा जो है ना सीधा बिठाना है। ये बिठा लिया, इसको बिठा देना इधर। ये अब बैठ गया, देख लें। हाँ तो ये फिट हो गया। अब इसके जो है ना कनेक्शन लगाते हैं, फिट करके पेज लगा के सही करके ना। अब ये ठीक हो गया है, नहीं तो चले ही कौन वो। अब इसका बैरिंग साइज बिल्कुल ठीक हो गया है। अब ये वैसे नहीं कर रहा था, शोर नहीं कर रहा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। बाकी कनेक्शन आप पिछली वीडियो में देख चुके हैं, इसलिए बाकी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अल्लाह हाफ़िज़।